नमस्कार दोस्तों, मेडिकल नॉलेज चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको हनीटेक सिरप के बारे में बताने जा रहा हूँ। ये डाबर कंपनी की हनीटेक सिरप आती है, आयुर्वेदिक है। इसका बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स है। खांसी में, सूखी खांसी हो या कफ वाली हो या मतलब कैसी भी खांसी हो, ऑल टाइप खांसी के लिए बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स है। बस ये थोड़ा धीरे काम करती है। इसके अंदर एक सैचेड सा निकलता है, दिखा देता हूँ। इसके अंदर एक सैचेड से निकलता है, इसको काढ़ा बोलते हैं। काढ़ा ले लेते हैं इसके साथ ही, इसमें भी काम करता है। ये काढ़ा निकलता है, इसको काढ़े को बना के पी लो। एक स्टिक निकलती है, कंपनी फ्री दे रही है और कुछ नहीं। अच्छा रिस्पॉन्स है इसका। 99 रुपये MRP है। मार्केट में कहीं भी आपको 90 रुपये का मिल जाएगा। आशा करता हूँ हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।